बोल रहा हूँ। मैं WZ21 न्यूज़ ऐपपुरा में रहता हूँ। तो मेरे को रोहिला साहब के बारे में पता लगा, कमांडर रोहिला के बारे में, कि इनके पास बड़ा अच्छा पानी है। लेकिन पानी पीने के बाद मेरे को इतना ज़्यादा असर हुआ कि जिस दिन पानी पीना शुरू करा मेरे को सांस आना ठीक शुरू हो गया। उसके बाद पैर में कुछ प्रॉब्लम थी, वो भी ठीक हुई है। अब मैं पानी मैक्सिमम पीता हूँ, सिवाय मेडिसिन जो लेता हूँ उसमें पानी यूज़ नहीं करता। और मैंने औरों को भी बताया, मेरे को बहुत फायदा हुआ है इससे। कौन सा पानी पीते हैं आप? ये कैंगन वाटर। और आपने फेस पे लगाया? हाँ, फेस पे लगाया, उसमें काफी चेंज आया। ब्यूटी वाटर ये तो बहुत ही ज्यादा फेस में असर हुआ है। और कुछ पेट में भी असर है। अच्छा। पेट में भी असर है, ज्यादा नहीं है, काफी है। और स्लीप में बड़ा आराम है। मैं रात को 12 बजे सोता था। जब सोता था कई बार नींद नहीं आती थी, किताब पढ़ता था मैं। तो अब मुझे 11:30 बजे नींद आनी शुरू हो गई। अभी कितने दिन पिया पानी आपने? 3-4 दिन में इतना असर हो गया। चलो, भगवान करे आपको बिल्कुल पूरा रिलीफ आ जाए। मालिक कृपा करने वाले, आपको भगवान ठीक ठाक रखे, आपके परिवार को ठीक रखे। हम तो यही कह सकते हैं। चलो, थैंक यू। तो दुनिया चलती रहनी है। ओके जी, ओके।